तो हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। वेलकम टेक टू विकास चैनल। आज हम इस वीडियो में आपको मल्टी यूएसबी पोर्ट बनाने सिखाने वाले हैं, जिसका नाम रखे हैं हमने #22 तो दोस्तों आप ये सोच रहे हो कि 22 है क्या। तो दोस्तों इस वीडियो का शुरू से लास्ट तक देखिए, जिसके बिना स्किप किए, जिससे ये होगा कि आपको इस वीडियो के बारे में पता चलेगा कि कैसे बनाया गया है। ठीक है, अगर चैनल पे नए हैं तो कर दिए बेल आइकन को प्रेस और सब्सक्राइब बटन। आज हम खराब चार्जर के मेल फीमेल से यूएसबी पोर्ट बनाने वाले हैं। तो ये रही फीमेल और ये रहा हमारा मेल। हमने चार्जर में से मेल फीमेल को निकाल लिया है। ये रही हमारी मेल फीमेल। इसके बेस के मटेरियल को मैंने पहले से तैयार करके रखा था। ये रहे हमारे मटेरियल। इसमें हमें एलईडी और ट्रांजिस्टर भी लगेगा। इसको असेंबल करना स्टार्ट करते हैं। हम इसको प्लस और माइनस से लगा देंगे, 4 पिन एंड ग्राउंड को भी। ये हमारा तैयार हो गया है। ये रहा हमारा बेस, जिस पे हम असेंबल करेंगे। चलो हम करना स्टार्ट करते हैं असेंबल। अब हम इसमें मेल लगा देंगे। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, तो इसलिए लास्ट तक देखिए बिना स्किप किए, जिससे आपको इसके बारे में पता चलेगा कि इसको कैसे बनाया गया है। ये हमारा असेंबल हो चुका है। अब चिपकाते हैं हम इसके बॉडी को। बिना वीडियो को स्किप किए लास्ट तक देखिए, जिससे आपको ये पता लगेगा कि इसको कैसे बनाया गया है। बॉडी हमारा पूरी तरह से चिपक चुका है, तो हम इसको कवर कर देंगे पेपर से। चलिए आइए करते हैं पेपर से कवर।
हमारा तैयार हो गया है। दोस्तों मैंने एक पहले से भी बना रखा था। हम इसका जांच करेंगे। मैं आपको इसको टेस्ट करके दिखाता हूँ। मैंने मोबाइल के अडेप्टर को पहले से ही इलेक्ट्रिक बोर्ड में लगा रखा था, जिससे हम जांच करेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा तैयार है। दोस्तों ये हमारा टूटो का 4 इन मल्टी, ये भी ग्लो कर रहा है, ग्रीन लाइट। ये भी हमारा वर्क कर रहा है, जिसको मैंने ये पहले बना लिया था। ये हम कनेक्शन दे सकते हैं, हम एक का भी यूज़ कर सकते हैं, 2 का भी। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। अगर यही आप मार्केट से खरीदने जाते हैं सिंगल पोर्ट तो आपको 50 रुपये में मिलता है। हमने इसे फ्री में बना के दिखाया है आपको। 1 लाइक तो बनता है।